हुजूर क़यामत के दिन आगे आगे ना, हमारे आगे आगे खुशखबरी देंगे, कहेंगे तुम फिक्र ना करो, आ जाओ, मैं तुम्हें बख्शवाता हूँ, मैं तुम्हारी सिफारिश, आ जाओ पीछे पीछे। हुजूर न पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे। यकीन करें बरेली के इमाम को भी बड़ा ही रंग आता है बयान करने का। कहने लगे आप रोते जाएंगे, अल्लाह को मनाना है ना हुजूर ने। कहते हैं पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे पर हमको हंसाते जाएंगे। बाग़े जन्नत में मोहम्मद मुस्कुराते जाएंगे, फूल रहमत के गिरेंगे हम उठाते जाएंगे, और हश्र में होगा हमारा दाखिला इस शान से हम या रसूल अल्लाह का नारा लगाते जाएंगे।